हम इंसानों ने हमेशा से ही दूसरे की ज़िंदगी बर्बाद करते हुए आए हैं। इस आवाज़ को आप दोबारा कभी नहीं सुन पाओगे। ये ओ बर्ड इस पक्षी का नाम है। इसने अपने 6 साल अपने जीवन साथी को ढूंढने के लिए लगा दिए। ये अपनी बिरादरी का इकलौता पक्षी था इस दुनिया में। पक्षी को हवाई के जंगलों में आखिरी बार 1985 में देखा गया था और इस बाद जो रिकॉर्डिंग वीडियो आप इन पे चली हुई है ये हमारे बीच 1987 में आई थी। ये पक्षी हमेशा के लिए इस दुनिया से गायब हो गया।